बीदर जिले में शुक्रवार रात से लगातार बारिश का सिलसिला शुरू हुआ। रात भर बारिश लगातार होती रही, जो आज सुबह शनिवार तक भी जारी थी। इसके बाद बारिश ने अपना रूप बदलकर जोरदार न होकर मध्य रूप लेकर लगातार हो रही है। बीदर वायुसेना द्वारा शुक्रवार और शनिवार को बीदर के ऐतिहासिक किले में एयर शो का आयोजन किया गया था, जिसके पहले दिन शुक्रवार को सफलतापूर्वक शो को चलाया गया, लेकिन आज का शो को खराब मौसम के चलते रद्द करना पड़ा। इस लगातार बारिश ने शहर की गति को कम किया हुआ है। लोगों को चलने फिरने में परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। बताया जा रहा है कि यह सिलसिला अब भी जारी रहेगा। मौसम में अधिक बदलाव आया है। बारिश के कारण मौसम बहुत ठंडा हो गया है। कैमरामैन पप्पू राज का कवरेज।